नहीं, झा ऐसे भी लिखाता है झा। आज हज़ारीबाग में दूसरा दिन, सुबह सुबह नाश्ता करने के बाद और आए हैं एक बहुत ही बेहतरीन स्पॉट है यहाँ पे, कैनरी हिल। उसके दो रास्ते चढ़ने के लिए हम लोग ऊपर में गेस्ट हाउस है उस साइड में आए हैं और यहाँ से देखिए व्यू कैसा नज़र आता है। गौरव आए हैं साथ में पहली बार, उनको कैसा लग रहा है उन्हीं से पूछते हैं। गौरव कैसा लग रहा बताओ। ऑसम ऑसम, सीरियसली इतना अच्छा प्लेस है, मतलब रिलैक्स होने के लिए आ जाओ यहाँ पे। अपना कोल्ड ड्रिंक्स और ये चिप्स स्नैक्स जो भी लेके आप आराम से 1 आध घंटा आप आराम से काट सकते हैं, रिलैक्स हो सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारा पेड़ कट गया है यहाँ से। NH33 का एक्सटेंशन साइड से निकल रहा है, अगर हमें नज़र आएगा तो आपको ज़रूर दिखाएंगे वापस जाते वक्त। तो उस कारण से बहुत सारा पेड़ कट गया है और जो कि एक बहुत ही कंसर्निंग फैक्टर है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि पास में ही मेरा स्कूल हुआ करता है यहाँ पे, DAV। तो अब हुआ यूँ कि बहुत ही शांत एरिया में था स्कूल, अब जो कि बहुत ही पास से NH क्रॉस करेगा तो दिन रात गाड़ी का हॉन्किंग सुनाई देते रहेगा, तो डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा बच्चों को। आप इस फैक्टर में क्या बोलना चाहेंगे? पेड़ वेड़ कट गया तो? मेरे को तो फिर भी बहुत पेड़ लग रहा, लेकिन कट गया तो पता नहीं, जब कटने से पहले तो और अच्छा रहता और अच्छा व्यू होगा फिर भी मतलब। और सबसे बुरा बात ये है कि यहाँ पे एक दो मेगालिथ स्पॉट भी थे, तो ये लोगों ने NH निकालने के चक्कर में वो उन लोगों के लिए वो बस एक मात्र पत्थर के जैसा था, लेकिन वो था एक मेगालिथ स्पॉट। वो सारा एरिया हिस्टोरिकल चीज़ था, बहुत एंशियंट, मतलब हिस्टोरिकल भी नहीं बोलते, एंशियंट इंडिया का कुछ कुछ पार्ट था। अब मेगालिथ को पत्थर समझ करके उन्होंने हटा दिया वहाँ से, तो बहुत ही बुरा हुआ। वो भी दिखाएंगे आपको वापस जाते वक्त। तब आपको थोड़ा सा यहाँ का व्यू दिखाते हैं आसपास का कैसा है। ये है गेस्ट हाउस, बहुत ही अच्छा लोकेशन पे। यहाँ पे नाइट स्पेंड करने में बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत आउटस्कर्ट में है और ठीक ठाक मेंटेन किया हुआ है, इन्होंने यहाँ पर। उधर बबन और अमित है। अमित बोल हाय। और बताओ अमित, कैसा लग रहा है बहुत दिनों के बाद आकर के? इधर जैसे कि देख सकते हैं, इधर आइए, पूरा फॉरेस्ट से घिरा हुआ है। अगर हम नंदी हिल्स जो बेंगलोर में उससे कंपेयर करें तो ये काफ़ी ज़्यादा एडवेंचरस है, क्योंकि यहाँ पे रूट्स वगैरह नहीं है। आना ही यहाँ पे काफ़ी एडवेंचरस है। आपको लोमड़ी का मान भी मिलेगा। इधर आओ और इधर बबन एक्सप्लोर करवा रहे जगह। अभी हम लोग यहाँ से इसी रास्ते से उस पहाड़ के ऊपर में चढ़ने वाले हैं, ट्रैकिंग करने वाले हम लोग। यहाँ पे हम लोग ट्रैकिंग करने वाले हैं। ये इस रास्ते होते हुए ऊपर जाएंगे अभी हम लोग।
प्रखर आ गए हैं हमारे साथ है। प्रखर कैसा लग रहा है? अरे भाई मजा आ रहा है, वाह कैमरा मस्त वाला लिया है। लेकिन इसको हम लोग लेके कार में घूम। हाँ इन लोग को दे रांची झारखंड स्टाइल में हम या झारखंडी स्टाइल में दिए हुए हम लोग। और जिसका शादी में जा रहा है वो इतना एक्साइटेड है लड़का कि क्या बताऊं, वो आज उतर करके नाचेगा। है हाँ हाँ उसको भी नचवाना है क्या? नचवाना नहीं वो हम नहीं लोग नहीं, अपना शादी में उसको भी नचवाएंगे आज खाली पैर। वैसी नाच खाली बारिश ना हो। हाँ अरे नहीं तो फाइनली बहुत देर के घूमने के बाद दिन भर हमने बहुत देर वेट कर